back to another video, another vlog। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है जुल्करनैन और आप देख रहे हैं जुल्करनैन राजपूत। तो आज कोई व्लॉग नहीं बना रहा। आज हम अपनी व्लॉगिंग के लिए एक चीज़ लेके हैं, वो चीज़ आप लोगों को दिखानी थी। तो चलें फिर वो दिखाते हैं। चला जा। ये नेम तो नहीं पता। तो ये है सेल्फी स्टिक। सेल्फी स्टिक है, मतलब कि आप इसे एक तरह का ट्राइपॉड भी, मतलब कि ये स्टैंड भी बोल सकते हैं, क्योंकि इससे हम बनाएंगे आज से अपने ब्लॉग इस तरह पकड़ के। तो वैसे तो इस तरह पकड़ के, और ये सेल्फी भी हो सकती है, इससे हम दूर की चीज़ें भी दिखा सकते हैं। ये देखें। और उसके अलावा इस तरह करके हम सेल्फी भी अपनी ले सकते हैं। ये ऊपर से ये वायरलेस ब्लूटूथ कनेक्टेड बटन है कि हम पहले आता था वायर वाला, अब वायरलेस आ गया। तो ये इसकी नीचे से ये भी खुल जाती है, ये इस तरह। तो अभी आपको इसके साथ मोबाइल लगा के दिखाते हैं ये किस तरह होता है। चलिए, तो अब इसके साथ मोबाइल लगाते हैं। मोबाइल ये कनेक्ट था, वो बटन ऑन करने वाला था। अब ये देख, ये वीडियो और ये देखना। अब हम शुरू करते हैं। ये बटन दबाया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उसके अलावा हम इसे आगे वाले की भी बना सकते हैं। तो इस तरह अगर तो हम जाके वहाँ पे सिर्फ इसको इस तरह करना है और इस तरह बना सकते हैं, या फिर इस तरह करके, मतलब कि ये हमें काफ़ी फ़ायदे देने वाला है। तो आज के लिए ये अनबॉक्सिंग किट ही थी, जो कि ब्लॉगिंग के लिए मुझे अच्छी लगी है। काफ़ी दिन से प्लान था मेरा कि इस तरह की कोई चीज़ लूँ, तो अली है। तो आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। इसी दुआ के साथ ख़त्म करते हैं कि हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि हमारा चैनल ऊपर ग्रो। अल्लाह हाफ़िज़।